एक बच्चा गलती से चॉकलेट खा जाता है जिसमें ढेर सारे बड़े कॉकरोच लगे होते हैं। वो कॉकरोच उसके पेट में पहुंच जाते हैं और अंदर ही अंदर हलचल मचाने लगते हैं। बच्चा दर्द से तड़पने लगता है। उसे ऐसा महसूस होता है जैसे कुछ उसके शरीर के अंदर से बाहर निकलने की कोशिश कर रहा हो। तभी उसका बाप दौड़ते हुए आता है और बच्चे को उठाकर हॉस्पिटल ले जाता है। अस्पताल पहुंचने के बाद बाप खुद उसका ऑपरेशन करता है और मरहम पट्टी करने लगता है। कुछ घंटों बाद बच्चा पूरी तरह ठीक हो जाता है। फिर वो दोनों गले मिलकर रोने लगते हैं क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।